गाइस, आज आया हूँ मैं मुल्तान नगर। ये बोल रहे हैं गैस निकल गई, देखो लीकेज। मुझे ये बाल पे से मिली है, ये बाल लीकेज हो गया है। एक बाल लगा गया था मैं पहले, पर मैंने बोल के गया था इनको, मैंने कि दूसरा भी लगवा लो, पर ये लोग माने नहीं कि एक ही लगा दो। हम लोगों की यही तो ज़िंदगी, हम बताते हैं यार इन लोगों को कि सर काम करवा लो सर सही से। नहीं, ये लोग पैसा बचाने के चक्कर में ऐसे ही करते हैं। अब मेहनत मेरा फिर से लगेगा। जो हो कमेंट करके बताना, सारे एसी टेक्नीशियन भाई।